ये है MKT का पावर प्रो 3 पोर्ट क्विक कार चार्जर। ये मैंने अमेजन से परचेज़ किया है। जैसे इसमें लिखा हुआ है ये क्वालकॉम क्विक चार्ज 3.0 सपोर्ट करता है। इसका मतलब ये हुआ कि द आउटपुट ऑफ चार्जर ऑटोमेटिकली एडजस्ट टू द मैक्सिमम चार्जिंग करंट ऑफ द डिवाइस। मतलब आजकल मोबाइल तो वैरायटी टाइप ऑफ मोबाइल्स आ गए हैं, कई तरह के मोबाइल आ गए हैं और उसमें जो चार्जर होते हैं मोबाइल के उनके आउटपुट भी कुछ 15 वाट के होते हैं, कुछ 18 वाट के, कुछ 20 वाट के। तो इस कार चार्जर में एक क्वालकॉम क्विक चार्ज 3.0 एक चिपसेट लगा हुआ है जो कि खुद सेंस कर लेता है कि आपका मोबाइल कितने वाट को सपोर्ट करता है, तो उसी हिसाब से ये आउटपुट देगा। ये है इसका चार्जर। इसमें 3 पोर्ट दिए हुए हैं। एक है क्विक चार्ज पोर्ट 3.0, एक है स्मार्ट 3.1 एम्पियर। जो क्विक चार्ज 3.0 पोर्ट है ये वाला ऑरेंज वाला, इसी से हम ये क्वालकॉम क्विक चार्ज 3.0 जो अभी मैंने बताया वो ये इसमें सपोर्ट करता है। मतलब ये हुआ इसका कि जैसा यहाँ पे बॉक्स में लिखा हुआ है आउटपुट फॉर ऑरेंज पोर्ट 3.6 टू 6.5 वोल्ट और 3 एम्पियर। उसके बाद है 6.5 से 9 वोल्ट और 2 एम्पियर, और 9 वोल्ट 9 से 12 वोल्ट और 1.5 एम्पियर। मतलब जैसे जैसे वोल्ट बढ़ रहा है वैसे वैसे करंट कम हो रही है। तो हम ये है कहने का मतलब कि ओवरऑल एवरेज 18 वाट ये ऑरेंज पोर्ट देगा। और वो आपके मोबाइल पे डिपेंड करता है कि आपका वो मोबाइल ज़्यादा करंट या कम वोल्टेज लेता है या कम करंट ज़्यादा वोल्टेज लेता है, उस हिसाब से वो सेंस करके अपना आउटपुट देगा आपके मोबाइल को। और एक 2 पोर्ट और हैं जो कि ब्लैक वाले पोर्ट हैं, उसका आउटपुट 5 वोल्ट 3.1 एम्पियर है। इसका मतलब ये करीब करीब 15 वाट हो गया। मतलब ये हुआ कि अब अगर जो मोबाइल कम वाट पे चार्ज होता है तो वो उसमें उसके लिए हम ये ब्लैक पोर्ट यूज़ कर सकते हैं। ये 2 पोर्ट दिए हुए हैं, हम 2 पोर्ट्स एक साथ यूज़ कर सकते हैं चार्जिंग के लिए। और इस पे MKT का ब्रांडिंग है। ये हमारा क्लिप है, लॉक क्लिप है जो कि जाके चार्जिंग पोर्ट पे लॉक हो जाता है। इस पे बॉक्स पे 1 ईयर वारंटी, हैसल फ्री वारंटी का डिस्क्रिप्शन है पूरा कि परचेज़ करने के बाद इसको प्रोडक्ट को हम रजिस्टर कर सकते हैं www.mkt.com पे, जिससे कि इसको 1 साल की वारंटी अब अवेल कर सकते हैं आप इस कार चार्जर पे। इसमें एक ब्रेडेड केबल दिया हुआ है। ब्रेडेड केबल का मतलब कि इस पे जो ऊपर की कवरिंग है वो एक ऐसी कवरिंग है जो कि प्रोटेक्ट करती है इस वायर को, जिससे कि कट मार्क या कट नहीं हो पाएगा, या कहीं से भी अगर हीटिंग होती है तो वो बचाता है इसको। इसके USB ये करीब 3 फीट का केबल है। जो USB है पोर्ट है उस पर MKT की ब्रांडिंग है, और जो मोबाइल पोर्ट का है वो भी उस पर भी MKT की ब्रांडिंग है।